Assalamu alaikum for class. It's a science lecture, unit 1, the human body. Unit 1 की हम reading complete कर चुके हैं. आज हम workbook page 1 to 5 भी solve कर चुके हैं. आज हम solve करेंगे workbook page 6 and 7. आज का हमारा topic होगा correct answer कि हम MCQ solve करेंगे. उसके अलावा हम fill in the blanks solve करेंगे और हम column matching करेंगे. सबसे पहले हम MCQ solve करते हैं workbook page 6 पे. Open your workbook page 6. First of all, we will solve our MCQs. You can see on your workbook page 6. First MCQ is which kind of tissue? Which kind of tissue gives shape to the organs and holds them in place? आप इसकी understanding जो है उसको भी recall करेंगे अपने concepts को. उसके बाद हम इनके answers लगाएंगे. Answers आप बताएंगे. Which kind of tissue gives shape? कि वो कौन से tissues हैं जो कि हमारी body को shape provide करते हैं और उनको अपनी place पे hold किए होते हैं. Connective tissue, epithelial tissue, muscular tissue and cardiac tissues. The answer is connective tissue. Connective tissues वो tissues हैं जो कि हमारी body को एक ही shape भी provide करते हैं और उसको अपनी जगह पे hold किए हुए होते हैं. For example, ये हमने book page 3 के ऊपर ये इनके function भी पढ़े थे, types of tissues और उनके functions भी study किए थे. Connective tissues की function क्या था कि it gives shape to organs and holds them in place. Now come towards the second MCQ. Cardiac muscles make up which organ? ये हमने study किया था reading में कि cardiac muscles जो हैं वो कहाँ पे हमारी body में present हैं. तो हमारी body में सिर्फ एक ही organ है, that is the heart, जहाँ पे cardiac muscles present होते हैं. Next is the third MCQ. What are the muscles that perform their jobs without you? Third MCQ है, what are the muscles that perform their jobs without you even thinking about them? कि हमारी body में वो कौन से muscles हैं जो कि हमारे conscious control में नहीं होते, यानी वो हमें नहीं पता होता कि वो क्या muscles move कर रहे हैं या work कर रहे हैं या नहीं. तो वो कौन से muscles हैं जो कि हमारे अपने control में नहीं होते, जिन्हें हमारा brain control कर रहा होता है और वो work करते हैं. Voluntary muscles, biceps, involuntary muscles या फिर skeletal muscles. तो ये भी हमने पढ़ा था कि जो हमारे मसल्स हम अपनी मर्जी से जिनको मूव करते हैं वो वॉल्यूंट्री मसल्स होते हैं और जो हमारे कंट्रोल में नहीं होते विदाउट यू इवन थिंकिंग अबाउट देम कि जो हमारे कंट्रोल में नहीं होते वो कौन से हैं इनवॉल्यूंट्री मसल्स. फोर्थ एमसीक्यू है व्हाट मेक्स अवर बोन्स स्ट्रॉन्ग कि कौन सी डाइट्स हैं जो हमारी बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाती हैं. एक्सरसाइज, मिल्क, कैल्शियम रिच फूड, ऑल ऑफ them. तो ये तमाम वो foods हैं जो कि हमारी bones को strong करने के लिए necessary होती हैं. तो हम क्या answer लगाएंगे? All of them. Fifth MCQ है, the smallest bone of the body is in the dash. कि हमारी body की जो smallest bone है वो कहाँ पे present होती है? तो ये भी हमने book reading में underline किया था कि जो smallest bone है हमारी body में वो हमारे ear में, हमारे कान में present होती है. अब MCQs हमने solve कर लिए हैं, या आप अपनी practice भी करेंगे register के ऊपर और इनको solve भी करेंगे. अब हम fill in the blanks solve. Now we will solve the fill in the blanks. First fill in the blank is bone is an example of dash tissues. इसका answer आप बताएंगे कि bones जो हैं वो किन tissues की example हैं. The answer is connective tissues. के connective tissues जो हैं वो मिलके क्या बनाते हैं? हमारी body में bones बनाते हैं. ये हमारी body पूरी full hold the body को shape भी provide करते हैं connective tissues और उनको अपनी जगह पे hold भी किए हुए होते हैं. Second MC fill in the blanks है. Dash muscles contract and relax when pumping blood around the body. इसके लिए आप पहले अपने कॉन्सेप्ट को रिकॉल करेंगे कि वो कौन से कि ब्लड को पंप कौन करता है. आपको पता है कि हमारी बॉडी में हर्ट जो है वो ब्लड को पंप करता है. उसके बाद आप रिकॉल करेंगे कि जो हमारा हर्ट है वो किन मसल्स से बना हुआ होता है. डैट आर द कार्डियक मसल्स. देन यू हैव टू लर्न डैट पंपिंग ब्लड हर्ट
एंड हर्ट किन मसल से बना होता है? कार्डियक मसल्स। तो आपको याद होना चाहिए कि कार्डियक मसल्स सिर्फ हमारे हार्ट में प्रेजेंट होते हैं। कार्डियक मसल्स कंट्रैक्ट भी करते हैं और रिलैक्स भी करते हैं ताकि हार्ट में से ब्लड को पंप किया जा सके। थर्ड, फिल इन द ब्लैंक, अ प्लेस इन द वर्टिब्रेट बॉडी वेयर टू और मोर बोन्स जॉइंट इन अ डैश। ये भी हमने लर्न किया था कि वो कौन से वो पॉइंट जहाँ पे टू बोन्स आपस में मीट करती हैं, जॉइन करती हैं, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, जहाँ पे टू बोन्स आपस में मीट करती हैं उस पॉइंट को हम कहते हैं जॉइंट। स्पेलिंग आर JOINT, स्पेलिंग मिस्टेक आपने नहीं करनी, ध्यान से लिखने हैं। फोर्थ, फिल इन द ब्लैंक, द टिश्यू डैट जॉइंस टू बोन्स टूगेदर इज नोन एज डैश, कि वो कौन सा टिश्यू है जो कि टू बोन्स को आपस में जॉइन करता है। वो पॉइंट जहाँ पे टू बोन्स आपस में मिलती हैं उस पॉइंट को हम जॉइंट कहते हैं, लेकिन जिस टिश्यू के जरिए टू बोन्स आपस में मिलती हैं उस टिश्यू को हम कहते हैं लिगामेंट। स्पेलिंग LIGAMENT। एन थोड़ा सा रेज हो गया है, ये आपने ठीक से लिखना है। दोबारा रिकॉल कर रही हूँ, LIGAMENT, लिगामेंट। लिगामेंट वो टिश्यूज हैं जो कि टू बोन्स को आपस में जॉइन करते हैं। फिफ्थ, फिल इन द ब्लैंक, इज द जॉइंट दैट कैन मूव अ पार्ट ऑफ आवर बॉडी इन सर्कुलर डायरेक्शन इज कॉल्ड डैश जॉइंट। हमने टू टाइप्स के जॉइंट पढ़े थे, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट एंड हिंज जॉइंट। इसके अलावा हमने इसकी मूवमेंट भी पढ़ी थी कि बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है वो सर्कुलर मूवमेंट शो करते हैं, फॉर एग्जांपल हमारे शोल्डर जॉइंट, एंड वो जॉइंट्स जो कि सिर्फ एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं उनको हम हिंज जॉइंट कहते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारी एल्बो जॉइंट। तो यहाँ पे पॉइंट है कि मूव अवर बॉडी इन सर्कुलर डायरेक्शन, तो सर्कुलर डायरेक्शन में कौन से जॉइंट्स जो हैं वो मूव करते हैं, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। सिक्स, फिल इन द ब्लैंक, है द जॉइंट डैट कैन मूव पार्ट ऑफ अवर बॉडी इन वन डायरेक्शन, कि वो कौन से जॉइंट्स हैं जो हमारी बॉडी को सिर्फ वन डायरेक्शन में मूव करते हैं। तो वन डायरेक्शन में जो जॉइंट मूव करते हैं उन जॉइंट्स को हम कहते हैं हिंज जॉइंट्स। स्पेलिंग आर HINGE। सेवेंथ, फिल इन द ब्लैंक, है द स्टमक इज एन एग्जाम्पल ऑफ डैश मसल्स। जब हमने मसल्स को स्टडी किया था, मसल्स की हमने टाइप्स भी पढ़ी थी, हमने ये भी पढ़ा था कि मसल्स कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, हमने वर्कबुक पे सॉल्व भी किया था। तो स्टमक में हमने पढ़ा था कि स्टमक जो है वो स्मूथ मसल्स से बना हुआ होता है। क्या करना, वर्कबुक पेज 3 पे हमने सॉल्व भी किया था कि जो हमारे पास स्मूथ मसल्स हैं ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, स्टमक एंड ब्लैडर। तो ये आपको याद होना चाहिए, आपने लर्न भी किया है कि स्टमक में कौन से मसल्स प्रेजेंट होते हैं, स्मूथ मसल्स। नेक्स्ट इज द मस्क्यूलर सिस्टम वर्क विद द डैश सिस्टम टू हेल्प यू मूव। हमारी बॉडी में हमने पढ़ा था कि टू टाइप्स के सिस्टम्स हैं, वन इज़ द मस्क्यूलर सिस्टम एंड अदर इज़ द स्केलेटल सिस्टम। मस्क्यूलर सिस्टम में तमाम मसल्स प्रेजेंट हैं, यानी हमारी स्किन और मसल्स, और स्केलेटल मसल्स में तमाम बोन्स प्रेजेंट होती हैं। तो अगर सिर्फ बोन्स होंगी तब भी हम मूव नहीं कर सकते, अगर सिर्फ मसल्स मस्क्यूलर सिस्टम हो, स्केलेटल सिस्टम यानी बोन्स ना हो, तब भी हम मूव नहीं कर सकते। तो इट मीन्स मस्क्यूलर सिस्टम के साथ साथ स्केलेटल सिस्टम भी हेल्प करता है ताकि हम मूव कर सकें। तो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स में हम राइट करेंगे स्केलेटल सिस्टम। लास्ट फिल इन द ब्लैंक है, डैश मसल्स मेक अप द इंटरनल हॉलो ऑर्गन्स इन द बॉडी, कि वो कौन से मसल्स हैं जो कि हमारी बॉडी में इंटरनल हॉलो ऑर्गन्स बनाते हैं। हॉलो ऑर्गन्स कौन से हैं, फॉर एग्जाम्पल स्टमक जो कि अंदर से खाली होता है, और एस स्टमक जो है वो किन मसल्स से मिलकर बना हुआ होता है, डैट आर द स्मूथ मसल्स। नाउ वी विल सॉल्व द कॉलम, मैच द डेफिनेशन इन कॉलम ए विद द करेक्ट टर्म इन कॉलम बी। हम कॉलम ए और कॉलम बी को मैच करेंगे, यहाँ पे इनकी डेफिनेशंस राइट की हुई हैं और यहाँ पे नेम्स राइट किए हुए हैं कि कौन सी डेफिनेशन किस टर्म के साथ सूट करती है, उसको फिर हम मैच करेंगे। द फर्स्ट वन इज अ टिश्यू डैट होल्ड्स टू आर मोर बोन्स टुगेदर एट अ मूवेबल जॉइंट। वो कौन से टिश्यूज हैं जो कि बोन्स को आपस में ज्वाइन किए हुए होते हैं,
तो ये भी हमने ऊपर भी फिल इन द ब्लैंक्स में भी सॉल्व किया है कि टू बोन्स को आपस में जॉइन करने के लिए जो टिश्यूज होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, लिगामेंट्स. द आंसर इज बी. सेकेंड है द फ्रेमवर्क ऑफ बोन्स इन अ बॉडी, कि बॉडी में हमारी बोन्स का जो फ्रेमवर्क है उसको हम क्या कहते हैं, ये भी आपको पता है, लैब में हमने स्केलेटन को देखा भी था और उसको हमने सॉल्व भी किया था. तो डेट इज द स्केलेटन. सेकेंड का आंसर क्या है, स्केलेटन, ऑप्शन डी. थर्ड इज द अ ग्रुप ऑफ टिश्यूज परफॉर्मिंग अ स्पेसिफिक फंक्शन, कि जब सेम टाइप ऑफ टिश्यूज या ग्रुप ऑफ टिश्यूज आपस में मिलके सेम फंक्शन परफॉर्म कर रहे होते हैं तो क्या बनता है. हमने ये भी सॉल्व किया था कि जब सेल्स मिलते हैं तो टिश्यूज बनाते हैं, जब टिश्यूज मिलेंगे तो ऑर्गन बनता है, ऑर्गन्स के मिलने से ऑर्गन सिस्टम बनता है. तो जब टिश्यूज आपस में कंबाइन करेंगे तो क्या बनेगा, ऑर्गन. नेक्स्ट इज द अ थिक शीट ऑफ टिश्यूज दैट अटैच अ मसल्स टू अ बोन, कि थिक शीट ऑफ टिश्यूज जो कि मसल्स को बोन के साथ अटैच किए हुए होती है उसको हम क्या कहते हैं, टेंडन. टेंडन हम कहते हैं कि ये वो शीट है जो कि मसल्स को बोन्स के साथ स्ट्रॉन्गली अटैच किए हुए होती है, जो कि बॉडी को मूव, बोन्स को मूव करने में हेल्प करती है. लास्ट वन इज द बिल्डिंग यूनिट ऑफ ऑल लिविंग थिंग्स, कि ऑल लिविंग थिंग्स जो हैं वो किस से मिल के बनी हुई होती हैं. स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ ऑल लिविंग थिंग इज नोन एज सेल. आज का लेक्चर हमारा यहाँ तक कंप्लीट है. ये सारा आपने एमसीक्यूज, फिल इन द ब्लैंक्स एंड कॉलम, ये आप लोगों ने लर्न करना है अच्छी तरह से और इसको प्रैक्टिस भी करना है. अल्लाह हाफिज़.